गुड मॉर्निंग रिस्पेक्टेड टीचर्स एंड माई डियर फ्रेंड्स, माई नेम इज़ सिमरन शर्मा फ्रॉम राजीव गांधी गवर्नमेंट कॉलेज फ्रॉम विमेन। आई स्टडी इन BCA फर्स्ट ईयर। सरदार पटेल गिव अस एक भारत, इट्स नाउ द सोलेमन ड्यूटी ऑफ 125 करोड़ इंडियंस टू कलेक्टिवली मेक श्रेष्ठ भारत। वेलकम टू हरियाणा एंड तेलंगाना। इट्स अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर मी टू प्रिपेयर प्रेजेंटेशन फॉर एक भारत श्रेष्ठ भारत। व्हेन आई हियर अबाउट दिस कॉम्पिटिशन आई नो अ लिटिल बिट अबाउट इट। सो फर्स्ट आई नो अबाउट वट वॉज द ओकेजन एंड हाउ एंड वाई इट गॉट स्टार्टेड। आई फील ग्रेट टू नो अबाउट इट। एक भारत श्रेष्ठ भारत वॉज अनाउंस्ड बाय आर ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑन 31st October 2015 on the occasion of the 140th birth anniversary of Sardar Vallabh Bhai Patel. Subsequently, the finance minister announced the initiative in his budget speech for 2016 and 17. Through this innovative measure, the knowledge of the culture, traditions and practices of different states and UTs will lead to an enhanced understanding and bonding between the states, thereby strengthening the unity and integrity of India. Telangana, city of pearls. Haryana, home of gold. It is situated in northern India as we see the boundaries with Rajasthan, South and West Himachal Pradesh, Punjab in North Delhi. Telangana, city of pearls. It is situated on the south central stretch of Indian Peninsula bordered with Maharashtra to the north Chhattisgarh and Odisha. And Andhra Pradesh to south and Karnataka west. Now some geographical analysis of Telangana. Area is about 1,12,077 km per square. Population of Telangana 40.1328, approx 39 millions. Number of district 33, capital Hyderabad, literacy rate 66.46. Official language of Telangana was Telugu and Urdu. Latitude 18.1124 north, longitude 79.0193 east. Geographical analysis of Haryana. Area is about 44,212 km per square. Population 2.89 crore. Number of districts 22. Haryana's capital was Chandigarh, literacy rate 67.91, official language of Haryana, Hindi, latitude 29.065773 north, longitude 76.040497 east. Telangana's famous river, Krishna, Godavari, Manjra, Bhima, and many more. Haryana's famous river, River Markandeya, Yamuna, Ghaggar, Kaushalya Nadi, and many more. Telangana in Mahabharata. Andhra communities are also mentioned in the Vayu and Matasya Puran. In the Mahabharata, the infantry of Satyaki was composed of a tribe called Andhras, known for their long hair, tall stature, sweet language, and mighty prowess. They lived along the banks of River Godavari. Andhras and Kalinga supported the Kauravas during the Mahabharata war. Sahadev defeated the kingdoms of Pandav, Andhra, Kalinga, Dravida, Odra, and Chera while performing the Rajasva Yajna. Buddhist references to Andhras are also found. Dravidas with the Kuntalas and Andhras and the Telcharas, Sachputas and Venupas were mentioned as allies of the Pandavas in the conversation of Vasudev, Krishna, and Karna. Andhra Telugu was a kingdom mentioned in it was southern kingdom state Andhra Pradesh got its name from this kingdom. Gurugram, origin of Yadu tribes. The region of Gurugram originally fell under the Kuru kingdom. Early people to inhabit the region were Hindus ruled over the Ahir clan. Yadu tribes were a part of this clan and today their descendants commonly hold the last name Yadav. In Mahabharata, Gurgaon is described as the village of Guru Dronacharya. The Guru
of the Kauravas and Pandavas. In late 4th century BCE, the city was absorbed by Maurya Empire as a part of Chandragupta Maurya, earliest expansion of this kingdom. As in Gurugram, cyber world, Gurugram in Haryana is called a cyber city of India. It is the hub of information technology and commercial activity in North India. Haryana and Telangana in Suraj Kund Mela. Telangana is famous for its paintings like chariot scroll, stylish version of Nakashi art, and Haryana is famous for in its handlooms, daris, shawls, which is known as fulkari. Hyderabadi biryani and sarvapindi is famous food of Telangana. Taste of Haryana, as we all know, doodh dahi ka khana, tubal tale nana, ragniyon ka gana, baithak ke vesh mein bajana, isliye to super hit hai hamara Haryana. Taste of Haryana was bajra khichdi and malpuva. Famous place Telangana, Charminar and Saraswati temple. Some common crates in Haryana and Telangana was, in Telangana and Haryana, maize, rice and cotton are common crops. In Telangana and Haryana, female wore sarees and some wear salwar suit. Male wear dhoti and kurtas. Folk dance of Haryana, Ghumar, Khodia, Lur, Gugga dance, are folk dance of Haryana. Lambadi, Tandana, Khata, Gusaddi are the famous folk dance of Telangana. Telangana's tradition, major culture events are celebrated like Katkalia festival, Deccan festival, along with religious festival, Bonali, Dasara, Ramadan, etc. The people of Haryana have their own traditions, the age of old custom, meditation, yoga and chanting of Vedic mantras. Culture and art are sang, dramas and balads. Culture, tradition, dress of Haryana and Telangana. As we see, these ladies wear so heavy dresses. Jewelry of females are same and mang, tikka, borla are similar in both traditions. A short video. Thanks for watching. Sir, done. Next. Seema Saharan, are you ready? जो introduction दे रहे हो ना शुरू में उसमें अपनी picture दिखाया करो photo. Seema Saharan, are you ready? Yes sir. एक बार introduction के time अपना camera on कर लो और फिर present करना. Okay sir. सबसे पहले आप सभी को मेरी तरफ से राम राम. मेरा नाम सीमा सारन है और मैं हिसार के गवर्नमेंट पीजी कॉलेज में पढ़ती हूँ. मैं बीएससी सेकेंड ईयर की स्टूडेंट हूँ और मैं आज आपको एक प्रेजेंटेशन दिखाना चाहती हूँ जिसमें हमने एक बाल शोषक बात के बारे में जानकारी प्राप्त की है और उसको एक योजना के तहत जो योजना बनाई गई है उसको उसका एक बायोडेटा तैयार किया है.
ये मेरी कुछ इंफॉर्मेशन है। एक बार सशक्त भारत जो स्कीम है वो 31 अक्टूबर 2015 को एक राष्ट्रीय एकता दिवस के दिन हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुरुआत की थी इसकी, और यह सरदार पटेल के जन्मदिन के अवसर पर बनाई जाती है, क्योंकि उन्होंने हमारे देश को इकट्ठा करने में और अलग अलग विविधता वाले देश को एक भारत के रूप में लाने में बहुत बड़ा योगदान दिया था, जिनकी याद में उन्होंने नरेंद्र मोदी ने 31 अक्टूबर 2015 को यह स्कीम लाई थी। इस स्कीम में मोदी जी ने यह कहा था कि दो अलग अलग विविधताओं का देश है, हमें उसको इकट्ठा करके और हमें अलग अपने अलग अलग राज्यों को इकट्ठा करके चलना चाहिए और उनकी हर प्रकार की जानकारी प्राप्त करनी चाहिए, हमारे कल्चर को एक साथ जोड़कर देखना चाहिए, और इसके लिए यह स्कीम शुरू की गई थी। और इसमें हरियाणा ने अपना इसमें जोड़ी में जो जो अपनी जोड़ी बना के उसके हर कल्चर को समझना था, प्रत्येक राज्य को अपनी जोड़ीदार बनाना था, जिसमें हरियाणा ने तेलंगाना को अपना जोड़ीदार बनाया और हमारे मुख्यमंत्री खट्टर जी ने यह भी कहा था कि जो तेलंगाना के कल्चर है हम उन्हें सीखेंगे और उनकी जो भी काम है उनको उनके कोर्स उनके लिए उनकी लैंग्वेज को समझेंगे, उनके जो कोर्स है उनको स्टार्ट किया जाएगा हमारे हरियाणा में यूनिवर्सिटीज और इंस्टीट्यूट तेलुगु भाषा के लिए हमारे यहाँ होंगे। हरियाणा में जो मेन चीजें हैं हमारा हरियाणा में मेनली हमारे कल्चर है वो सभी को एक साथ लेके चलने का है और हरियाणा के जो बॉर्डर है वो राजस्थान दिल्ली उत्तर प्रदेश पंजाब और हिमाचल प्रदेश से लगते हैं, और हमारे जो हरियाणा मतलब हरि का आना और इसलिए इसे भगवान का घर भी कहा जाता है। हमारे हरियाणा में हरियाणा का सबसे लोकप्रिय नृत्य सांग है और यह बहुत बहुत फेमस है। तेलंगाना हाल ही में आंध्र प्रदेश से अलग हुआ है और इसकी राजधानी हैदराबाद है और यहाँ का सबसे पुराना नृत्य लंबड़ी है और परानी स्वित्रम थांडवम यहाँ का एक फेमस डांस है जो हर नृत्य है जो बहुत समय से देखा जा चुका है और डांस ऑफ वॉरियर है। ये कुछ हरियाणा की मेन
मेन रिवर्स के बारे में बताया गया है और तेलंगाना की भी कुछ जो फेमस नदियां हैं उनके बारे में बताया गया है, जैसे कृष्णा और हरियाणा की मेन रिवर्स। हरियाणा 1 नवंबर 1966 को पंजाब से अलग हुआ था, और जो पंजाब हरियाणा में हरियाणवी लैंग्वेज का ज्यादा प्रयोग किया जाता है। तेलंगाना आंध्र प्रदेश का एक हिस्सा हुआ करता था, लेकिन अब वह एक अलग स्टेट है और जिसकी लैंग्वेज तेलुगु है और कैपिटल हैदराबाद है, और इसका लोकगीत जया जया हे तेलंगाना जननी जय जय के है। हरियाणा में बहुत सारे मिनरल पाए जाते हैं, हैदराबाद मिनरल पाए जाते हैं जो कि फरीदाबाद गुड़गांव और रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में मिलते हैं। और तेलंगाना भी एक मिनरल से भरपूर राज्य है जहाँ पर बॉक्साइट मैक्सिका जैसे लाइमस्टोन जैसे पदार्थ पाए जाते हैं। स्पोर्ट्स हरियाणा में हरियाणा के का मुख्य खेल तो हॉकी ही है, लेकिन यहाँ पर कुछ अलग जैसे कबड्डी बॉक्सिंग खो खो ऐसे खेल ज्यादा खेले जाते हैं। और हैदराबाद में फेमस बहुत ज्यादा खेले जाने वाले खेल क्रिकेट और फुटबॉल है। फेमस प्लेसेस ऑफ हरियाणा कृष्णा म्यूजियम, किंगडम ऑफ ड्रीम्स, भुवनेश्वर, कुरुक्षेत्र प्रभुमा एंड साइंस टेक्नोलॉजी, सिख चिल्ली का मकबरा, और फेमस प्लेस ऑफ तेलंगाना वाज हैदराबाद, पंच इला अलीबाद, निजामाबाद, ये सब हैं। हरियाणा और तेलंगाना जो मतलब पार्टनर बने हैं एक भारत से भारत के, और इसमें वो एक दूसरे की कल्चर को समझेंगे और इसी पे काम करेंगे। थैंक यू। डन। नेक्स्ट कौन तैयार है? भावना। कह रही है वो स्टार्ट करेगी। भावना गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून ऑल ऑफ यू। आई एम भावना फ्रॉम राजीव गांधी गवर्नमेंट कॉलेज भिवानी फ्रॉम बीए फाइनल ईयर। ओके, आप सभी जानते हैं कि हम एक श्रेष्ठ एक एक भारत एक श्रेष्ठ पर हमारी प्रेजेंटेशन देने जा रहे हैं, और इसका मेन मोटो ये था कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जिनका जन्मदिन है 31 अक्टूबर 2015, और यह राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। उनका जैसे कि आप जानते हैं कि उन्होंने स्क्रीन हमारे शेयरिंग ऑन करो, अपनी स्क्रीन शेयरिंग ऑन करो, पहले पावर पॉइंट लेके आओ। हम जैसा कि हम जानते हैं कि उन्होंने हमारे देश को आगे बढ़ाने और साथ साथ जो हमारे देश के टुकड़े हो रहे थे उनको एकजुट करके राष्ट्र के रूप में दिखाने में एक निर्णायक भूमिका निभाई है। उनका यह डर था अगर उस समय की जो परिस्थितियां थी उनमें मन मुटाव था, भारत के अंदर विविधता थी जिसके कारण हमारा देश अखंडता की ओर बढ़ने में कुछ दूर था।
इसी मद्देनजर रखते हुए हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने यह स्कीम लाई और जिसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। इसका मेन मोटो ये था कि एक राष्ट्र को एक दूसरे राष्ट्र के साथ सांस्कृतिक, आर्थिक, राजनीतिक कारणों, कारकों आदि को जानना था। सो हियर इज माय प्रेजेंटेशन। इस स्लाइड में यही बात लिखी हुई है जो मैंने आपको अभी बताई। एक भारत श्रेष्ठ भारत अनाउंस की गई थी 31 अक्टूबर 2015 और अवेयरनेस प्रोग्राम है जिसके थ्रू हम इंडियंस में एक जो भी हमारी डाइवर्सिटी है उसको एक साथ ला सकें। और बैकग्राउंड मैंने अभी आपको दिखाया, इसके अंदर सारी डिटेल्स हैं जो बताई गई हैं इसी के बारे में कि क्यों हमें इस प्रोग्राम की जरूरत पड़ी और ऑब्जेक्टिव ऑफ एक भारत श्रेष्ठ भारत कि हम किस तरह से इसे कर सकते हैं टू सेलिब्रेट, प्रमोट और शोकेस। और इसी तरह से एम प्ले जो हमारी जोड़ियां बनाई गई थी एक भारत श्रेष्ठ भारत के साथ मैट्रिक, उसमें हरियाणा की तेलंगाना के साथ है और इसी तरह सारी बाकी स्टेट्स की बनाई गई है। और हमारे चीफ मिनिस्टर हैं हरियाणा के मिस्टर मनोहर लाल खट्टर और तेलंगाना के हैं मिस्टर के चंद्रशेखर राव। और इसकी मैंने सिचुएटेड बताई है कि यह नॉर्थ हरियाणा जो है नॉर्थ में है और यह तेलंगाना में, तेलंगाना साउथ में है। और इसके साथ है कि एरिया, एरिया हमारा एक मिनट, एरिया एरिया हमारा है तो ये टेक्निकल इश्यू है मेबी टाइमिंग का, टेक्निकल डाटा मैंने आप हमारे ज्योग्राफिकल डाटा दिया है कि डिस्ट्रिक्ट हमारी 33 है हरियाणा की और वहाँ की 22 है और एरिया दोनों का इतना इतना। और इस तरह के उनके द्वारा कपड़े पहने जाते हैं और वो विभिन्न तरह के फेस्टिवल्स मनाते हैं। हमारे हरियाणा के अंदर हम सबसे ज्यादा फेमस है वो तीज है और वहां में है दशहरा, तेलुगु दशहरा, बुंदायू, मिलांद और उनके द्वारा ये डांस परफॉर्म किए जाते हैं पिरानी शिवम। और हमारे हरियाणा में जो फेमस है वो लूर है, वहां पे पिरानी शिवा धुन है और वहाँ के मॉन्यूमेंट्स मैंने दिखाए हैं, मॉन्यूमेंट्स जो फेमस है हमारा और वहाँ का। और ये फूड है हरियाणवी थाली और जैसे आप इमेज में देख सकते हैं खाना वहाँ का और यहाँ का। साउथ इंडियन में हम जानते हैं कि वहाँ का लिटरेसी रेट है, लिटरेसी रेट के अंदर दिखाया गया कि भारत में हरियाणा का दर्जा अभी कुछ हद तक बढ़ रहा है और तेलंगाना पहले से ही थोड़ा इस मामले में अच्छा है जैसे कि आप स्टैटिक्स में देख सकते हैं हरियाणा और तेलंगाना। थैंक यू। मैंने अपनी प्रेजेंटेशन दे दी है। थैंक यू सर। नेक्स्ट कौन आ रहा है? नेक्स्ट कौन आ रहा है? नेक्स्ट
पूजा, पूजा आवाज आ रही है? श्रेया का मैसेज है। हाँ श्रेया स्टार्ट करो, श्रेया स्टार्ट करो। श्रेया गुड मॉर्निंग एवरीवन, बीए मास कम्युनिकेशन हियर। इंट्रोडक्शन के टाइम अपना कैमरा ऑन करो एक बार श्रेया, एक बार अपना कैमरा ऑन करो। यस सर। हाँ बोलो, इंट्रोडक्शन के टाइम कैमरा ऑन करना। गुड मॉर्निंग एवरीवन, माय नेम इज श्रेया गौरी एंड आई एम अ स्टूडेंट ऑफ गौरी मास कम्युनिकेशन फर्स्ट ईयर। टुडे आई एम हियर टू प्रेजेंट माय प्रेजेंटेशन ऑन हरियाणा एंड तेलंगाना। श्रेय आपके नेटवर्क में प्रॉब्लम है। हाँ श्रेय एक बार स्टॉप करो, आपके नेटवर्क में प्रॉब्लम है, आ नहीं रहा कुछ भी, आवाज नहीं आ रही। एक बार दोबारा से कनेक्ट हो जाओ श्रेय। करिश्मा तुम स्टार्ट करो, करिश्मा। करिश्मा पहले माइक ऑन करो, माइक ऑन नहीं है। हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन, मायसेल्फ करिश्मा राजपूत, आई एम फ्रॉम भिवानी एंड आई एम अ स्टूडेंट ऑफ राजीव गांधी गवर्नमेंट कॉलेज। आई एम अ स्टूडेंट ऑफ बीएससी नॉन मेडिकल फाइनल ईयर। इट्स माय प्रेजेंटेशन।
हमारे देश को विविधता का देश कहा जाता है, लेकिन फिर भी यह मोतियों की माला में पिरोए गए मोतियों की तरह प्रतीत होता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल, अभी स्टार्ट नहीं हुई तुम्हारी प्रेजेंटेशन, स्टार्ट नहीं हुई। नहीं हुई सर, मैं स्क्रीन शेयर नहीं हुई, अभी तुम्हारी फोटो आ रही है या तुम वो आ रहा, बस प्रेजेंटेशन स्क्रीन। हाँ अब ठीक है। हाँ पूजा तुम स्टार्ट करके देखो। गुड मॉर्निंग सर। हाँ गुड मॉर्निंग, कंटिन्यू करो। मॉर्निंग एवरीवन, आई एम पूजा पंघाल फ्रॉम राजीव गांधी गवर्नमेंट कॉलेज फ्रॉम भिवानी। टुडे आई एम हियर टू रिप्रेजेंट माय प्रेजेंटेशन ऑन द टॉपिक एक भारत श्रेष्ठ भारत ऑन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ हरियाणा एंड तेलंगाना। This mission, Ek Bharat Shrestha Bharat, was announced by our PM Modi on 31st October 2015 during the occasion of Rashtriya Ekta Divas. This mission is basically to enhance and share the cultures, religious festival and much more. In this mission, two states sign a MOU and arrange the fair of their culture and competition for students, etc. Let's we proceed and see objective of Ek Bharat Shrestha Bharat. First one, to celebrate the unity in diversity. Second one, to promote the spirit of national integration. Third one, to showcase the rich heritage and culture. Fourth one, to establish long-term engagement. And last one, to create an environment which promote learning between state by sharing best practical and experience. In the year 2017, Haryana and Telangana joined hand for the mission Ek Bharat Shrestha Bharat, and after that they have organized lot of programs to show their culture. As we all know, Haryana is also known as food bowl of India. And Telangana is our youngest state of India, which was created on 2nd June 2014. Both the CM of Haryana and Telangana, Shri Manoharlal Khattar and K. Chandrasekhar Rao, signed the MOU for Ek Bharat Shrestha Bharat. History of Haryana. 1 नवंबर 1966 को हरियाणा पंजाब से अलग हो चुका था।
साहा कमीशन के अध्यक्ष जेसी साह ने 23 अप्रैल 1966 को हरियाणा और पंजाब की सीमाएं अलग करने का निर्णय किया था, जिसमें उन्हें हरियाणा की अपनी लैंग्वेज भी बोलने के बारे में बताया था। द वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट एंशिएंट इंडस सिविलाइजेशन वाज फाउंड इन विलेज ऑफ राखीगढ़ी एंड भिराना। हमारी हरियाणा का नाम अपने आप में ही श्रेष्ठ है, जिसका अर्थ है हरि का आना। कल्चर ऑफ आवर हरियाणा। पुरानों के समय से ही हरियाणा अपने कल्चर के काम पुरानों के समय से ही हरियाणा अपने कल्चर के कारण सबसे अलग रहा है। यहाँ बहुत सारे खेल जैसे कुश्ती, बॉक्सिंग और नृत्य, घूमर और कोडिया बहुत प्रसिद्ध हैं। रिलीजियस ऑफ हरियाणा। हरियाणा राज्य बहुत सारे धर्मों से मिलकर बना है, जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, जैन। यहाँ सभी धर्मों के लोग मिलजुल कर रहते हैं। सबसे ज्यादा मुस्लिम लोग नूह में पाए जाते हैं। पंजाब के बाद हरियाणा में ही सबसे ज्यादा लोग पंजाबी के लोग यहाँ पे मिलते हैं, जो सिरसा, जींद, फतेहाबाद, कैथल, कुरुक्षेत्र, अंबाला और पंचकुला में हमें देखने को मिलते हैं। फेयर ऑफ हरियाणा। हरियाणा में बहुत सारे मेले लगते हैं जो कि विश्व प्रसिद्ध है, जैसे सूरजकुंड इंटरनेशनल फेयर जो कि फरीदाबाद में लगता है और यह अपने हाथ की कारीगरी के लिए बहुत ही सुविख्यात है। बैसाखी मेला। बैसाखी मेला हरियाणा में 13 से 14 अप्रैल को पिंजौर गार्डन में हर साल मनाया जाता है। आर्ट एंड क्राफ्ट। लेट्स वी डिस्कस आर्ट एंड क्राफ्ट ऑफ हरियाणा। आर्ट्स एंड क्राफ्ट ऑफ हरियाणा कंप्राइज ऑफ द वेरियस फॉर्म ऑफ डांस, म्यूजिक, पोट्री, पेंटिंग, वीविंग, स्कल्पिंग एक्सेट्रा। द स्पेशलिटी इन द वेरी पॉपुलर विलेज हैंडक्राफ्ट्स। द हैंडीक्राफ्ट मैन्युफैक्चर इन हरियाणा ऑफर अ वैरायटी ऑफ आर्ट्स एंड क्राफ्ट इंक्लूडिंग पोट्री मेकिंग एंड वुड कार्विंग, हैंडलूम्स एक्सेट्रा। मोस्ट पॉपुलरली वीव हैंडलूम्स एंड द शॉल एंड दरी and now we see about our youngest state Telangana. 30th July 2013 को कांग्रेस की कमेटी ने आंध्र प्रदेश से तेलंगाना को अलग करने का निर्णय लिया, जो कि फरवरी 2014 में वो बिल पार्लियामेंट में पास हुआ। तेलंगाना त्रिलिंगा देशा, जिसका अर्थ है त्रिलिंगा देशा, लैंड ऑफ थ्री लिंगास, जो कि तीन माउंटेन के लिए बहुत प्रसिद्ध है, कालेश्वरम, सिरसेलम और द्रक्षारम। तेलंगाना अपने आर्ट एंड कल्चर के लिए बहुत ही फेमस है, जैसे ढोकरा, जिसे बेल मेटल क्राफ्ट के नाम से भी जाने जाता है। इसमें आर्टिस्ट ब्रास का प्रयोग करते हैं, जो कि वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़, झारखंड से ओरिजिनेट किया गया है। तेलंगाना के नृत्य वहां की शान है, जैसे बुराकथा। यह डांस तीन आर्टिस्ट के साथ परफॉर्म किया जाता है, भामा कल्पन और गोल कल्पन भी यहाँ के प्रसिद्ध नृत्य हैं। भोनालू इज द फोक फेस्टिवल ऑफ तेलंगाना, विच वी सी द कलरफुली ड्रेस्ड फीमेल डांसर बैलेंसिंग पोट्स टू द बीट्स एंड ट्यून इन प्रेज ऑफ महाकली। मेल डांसर्स कॉल्ड पथा राजू to present the female dancers to the temple, adding colors to the festivity.
reference to details. These details are given from this. Thank you for giving me chance to create this presentation on and express my view. Done, sir. Next. इसमें एक ब्रेक अभी इसमें दे देते हैं